हेलो गाइस। अभी मैं जस्ट अपने घर से थोड़ी सी दूर वॉक करने के लिए आया था, मॉर्निंग वॉक। मैं यहाँ पर फील कर रहा हूँ कि यहाँ पर कितनी शांति है कि आप इसे खुद महसूस कर सकते हैं। वीडियो में अगर आपको आवाज़ आ रही होगी, आप सुनिए। सिर्फ चिड़ियाओं की आवाज़।